नमस्कार, एक बार फिर से सभी का बकरी पालन ए टू जेड के नए वीडियो में स्वागत है। आज हम उस्मानाबादी बकरी पालन के बारे में जानेंगे। भारत की 80% से अधिक आबादी मांस खाने वाली है। लोगों की खरीदना और बेचना की शक्ति बढ़ रही है और उपभोग पैटर्न में एक अलग बदलाव आ रहा है। मांसाहार अब लगभग आहार का एक अनिवार्य हिस्सा बन गया है। मटन को लोग चिकन की तुलना में अधिक पसंद करते हैं। मटन की उपलब्धता मांग से कम है, इसके लिए उस्मानाबादी बकरी फार्म की आवश्यकता है और डेयरी की तुलना में यह व्यावसायिक प्रस्ताव उतना जोखिम भरा नहीं है। उपरोक्त उल्लिखित कारणों से बकरी के मांस की बिक्री कभी भी कोई समस्या नहीं है। भारत बकरी की आबादी और दूध उत्पादन के मामले में पहले स्थान पर है। बकरी के मांस की मांग बकरी की आबादी में वृद्धि की तुलना में तेजी से बढ़ रही है। इस बढ़ते मांग के कारण उस्मानाबादी बकरी फार्म की युवाओं ने शुरू करने का सोचना चाहिए। बकरी ग्रामीण भारत के लाखों गरीब किसानों और भूमिहीन मजदूरों को रोजगार प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उस्मानाबादी नस्ल बकरी मुख्य रूप से महाराष्ट्र राज्य के मराठवाड़ा क्षेत्र के उस्मानाबाद, लातूर और बीड जिलों में पाई जाती है। यह एक प्रसिद्ध दोहरे उद्देश्य वाली नस्ल है, जिसका मांस उत्पादन और कुछ हद तक दूध उत्पादन के लिए उच्च प्रजनन क्षमता, शीघ्र परिपक्वता, उच्च प्रजनन दर और बेहतर विकास दर और गुणवत्ता वाला मांस है। विभिन्न रंग पैटर्न को 5 श्रेणियों में बटा गया था। संपूर्ण काली और सींग वाली बकरियां मोरकानी कहते हैं। कानों पर सफेद धब्बे वाली संपूर्ण काली और सींग वाली बकरियां होंडी कहते हैं। संपूर्ण काली और पोल वाली बकरियां सींग रहित मोरकानी, संपूर्ण काली सफेद चित्तीदार कान वाली पोल वाली बकरियां कहते हैं। चेहरे से लेकर शरीर के निचले हिस्से तक भूरे और सफेद धब्बे चल जाते हैं। उस्मानाबादी बकरियों की खासियत में एक कि ये जल्दी परिपक्वता 6 से 7 महीने में गर्भधारण करती हैं। उस्मानाबादी बकरी में पहली बार बच्चे देने की उम्र 9 से 10 महीने होता है और बच्चे पैदा करने का अंतराल 214 दिन है। उस्मानाबादी बकरियों में अच्छी प्रजनन क्षमता देखी गई है। टीआई% जुड़वा और डू% 3 से 4 बच्चे देने की क्षमता है। हालांकि इन बकरियों को रखने का मुख्य उद्देश्य मांस उत्पादन है, लेकिन कुछ जानवरों में दूध देने की अच्छी क्षमता है। दूध का उपयोग ज्यादातर बच्चों को खिलाने के लिए किया जाता है। खुली चराई में रखी गई उस्मानाबादी बकरियों पर दर्ज आंकड़ों से औसत दैनिक दूध का पता चलता है। 2 से 3 की स्तनपान अवधि के साथ दूध की उपज 7 से 150 ग्राम तक होती है। उस्मानाबादी बकरियों के बहुमत दोनों लिंगों में सींग देखे गए हैं, जबकि 100% उस्मानाबादी बकरी के सींग भूरे रंग के थे। वयस्क बकरियों में सींगों की लंबाई औसतन 7 सेमी है। 64% उस्मानाबादी बकरियों के सींग सीधे होते हैं, जबकि 35% उस्मानाबादी बकरी के सींग घुमावदार है। उस्मानाबादी बकरियों में सींगों की लंबाई 55% पाई गई है। किडिंग प्रतिशत 30 से 70 पाया गया है। यह देखा गया है कि किडिंग प्रतिशत 2002 के दौरान अधिक पाया गया, हालांकि 2001 के दौरान सबसे कम पाया गया। किडिंग प्रतिशत महत्वपूर्ण पैरामीटर है जो प्रजनन क्षमता को दर्शाता है और कम आनुवंशिकता दिखता है। हालांकि प्रबंधन प्रजनन क्षमता बढ़ाने में कुछ महत्वपूर्ण प्रबंधकीय और जलवायु कारकों के कारण हो सकता है। उस्मानाबादी बकरी में प्रदर्शन करने की क्षमता बेहतर प्रजनन दक्षता, जिसे उत्कृष्ट प्रबंधकीय अभ्यास प्रदान करके अनुकूलित किया जा सकता है। उस्मानाबादी बकरी फार्म के फायदे। इसमें सबसे पहले कम श्रम की आवश्यकता। उस्मानाबादी बकरी कम उर्वरता वाली भूमि में प्रतिकूल कठोर वातावरण में उपलब्ध झाड़ियों और पेड़ों पर कुशलतापूर्वक जीवित रह सकती है, जहां कोई अन्य फसल नहीं उगाई जा सकती है। इनमें ये आरामसी रह सकती है। इसके लिए प्रारंभिक निवेश की आवश्यकता बहुत कम है। उस्मानाबादी बकरी का दूध पचाने में आसान है। बकरी अवैतनिक पारिवारिक श्रम का प्रभावी ढंग से उपयोग करने के अलावा ग्रामीण गरीबों के लिए रोजगार पैदा करती है। उस्मानाबादी बकरियां मजबूत प्राणी हैं जो विभिन्न बीमारियों का विरोध करने में सक्षम हैं।
क्योंकि बकरियां आकार में अपेक्षाकृत छोटे होते हैं, उन्हें सहारा देने के लिए सुविधाएं भी न्यूनतम होती हैं। उस्मानाबादी बकरियां आम तौर पर इंसानों के साथ रहना पसंद करती हैं और वे बेहद विनम्र होती हैं। उनकी प्रजनन दर उच्च होती है और वे केवल 5 से 6 महीने में परिपक्वता हासिल कर लेती हैं। जुड़वा बच्चे पैदा करने की संभावना अधिक होती है, इसलिए उस्मानाबादी बकरी पालन सबसे फायदेमंद है। धन्यवाद। नमस्कार, एक बार फिर से सभी का बकरी पालन A to Z के नए वीडियो में स्वागत है। आज हम उस्मानाबादी बकरी पालन के बारे में जानेंगे। भारत की 80% से अधिक आबादी मांस खाने वाली है। लोगों की खरीदना और बेचना की शक्ति बढ़ रही है और उपभोग पैटर्न में एक अलग बदलाव आ रहा है। मांसाहार अब लगभग आहार का एक अनिवार्य हिस्सा बन गया है। मटन को लोग चिकन की तुलना में अधिक पसंद करते हैं। मटन की उपलब्धता मांग से कम है, इसके लिए उस्मानाबादी बकरी फार्म की आवश्यकता है और डेयरी की तुलना में यह व्यावसायिक प्रस्ताव उतना जोखिम भरा नहीं है। उपरोक्त उल्लिखित कारणों से बकरी के मांस की बिक्री कभी भी कोई समस्या नहीं है। भारत बकरी की आबादी और दूध उत्पादन के मामले में पहले स्थान पर है। बकरी के मांस की मांग बकरी की आबादी में वृद्धि की तुलना में तेजी से बढ़ रही है। इस बढ़ते मांग के कारण उस्मानाबादी बकरी फार्म की युवाओं ने शुरू करने का सोचना चाहिए। बकरी ग्रामीण भारत के लाखों गरीब किसानों और भूमिहीन मजदूरों को रोजगार प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उस्मानाबादी नस्ल बकरी मुख्य रूप से महाराष्ट्र राज्य के मराठवाड़ा क्षेत्र के उस्मानाबाद, लातूर और बीड जिलों में पाई जाती है। यह एक प्रसिद्ध दोहरे उद्देश्य वाली नस्ल है, जिसका मांस उत्पादन और कुछ हद तक दूध उत्पादन के लिए उच्च प्रजनन क्षमता, शीघ्र परिपक्वता, उच्च प्रजनन दर और बेहतर विकास दर और